अगर आप ईयरबड्स के जरिए बहुत तेज आवाज सुनते हैं तो तेज आवाज आपके कान के अंदर मौजूद छोटे छोटे हेयर सेल्स को बहुत ज्यादा कंपन करने के लिए मजबूर कर सकती है। समय के साथ यह तेज कंपन इन कोशिकाओं के टूटने और नष्ट होने का कारण बन सकता है। एक बार ये कोशिकाएं क्षतिग्रस्त हो जाए तो ये दोबारा नहीं बन सकती, जिससे स्थायी रूप से सुनने की क्षमता कम हो सकती है। इसके अलावा लंबे समय तक तेज आवाज के संपर्क में रहने से टिनिटस हो सकता है, यानी कानों में लगातार घंटी या आवाज बजने जैसी समस्या।